हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अनुपम और आप देख रहे हैं मेरा चैनल जिसका नाम है AM एडिशन 0.2। अगर आप मेरे चैनल में नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस करना। तो चलो दोस्तों, अब आगे बढ़ते हैं बिना किसी बकलोली के। हाँ तो फ्रेंड्स, अगर आप AR के जैसा वीडियो बनाना चाहते हो और वैसा ही साउंड इफ़ेक्ट लगाना चाहते हो तो वो सारी बातें मैं आपको बताऊंगा, जैसे कि साउंड इफ़ेक्ट कैसे और कहां से डाउनलोड करें। और अगर आप सोच रहे हो कि इस साउंड इफ़ेक्ट से कोई कॉपीराइट तो नहीं आएगा तो आप बिंदास रहो, क्योंकि कोई भी साउंड इफ़ेक्ट 10 सेकंड तक कॉपीराइट क्लेम नहीं देता। हाँ, अगर आप उसे 25 से 30 सेकंड तक यूज़ करोगे तो कॉपीराइट आ भी सकता है। बट ये सब बातें मैं आप लोगों को क्यों बता रहा हूँ? मैं जो साउंड इफ़ेक्ट के बारे में बताने वाला हूँ वो नॉन कॉपीराइट है। तो चलो देखते हैं और सुनते हैं कि AR के कौन कौन से साउंड इफ़ेक्ट का यूज़ करता है। तो पहले नंबर पे आता है, पहले आप सुन लो। तो इसका टाइटल नेम है AHH राउंड टू हिल क्वालिटी साउंड इफ़ेक्ट। आप लोग इस साउंड इफ़ेक्ट को YouTube में जाके देख सकते हो और वहीं से डाउनलोड कर लेना। अब जो हमारा दूसरा साउंड इफ़ेक्ट है उसको आप सुन लो, और इसका टाइटल नेम है AR के आदिल लास्ट वाला साउंड इफ़ेक्ट। तो आप इसको भी YouTube से डाउनलोड कर सकते हो। तीसरे नंबर पे आता है, आप इसको भी पहले सुन लो। अब हम भी करेंगे प्रैंक। तो इस साउंड इफ़ेक्ट को आपको YouTube या कहीं भी नहीं मिलेगा, ये आपको खुद बनाना पड़ेगा। तो बनाना कैसे है चलो बता ही देता हूँ। ये साउंड इफ़ेक्ट को बनाने के लिए आपको एक ऐप की ज़रूरत पड़ेगी। तो आप प्ले स्टोर में जाके सर्च करना जिसका नाम है टेक्स्ट टू स्पीच। इसको डाउनलोड करके आप इस ऐप में जाके आपको जो भी लिखना है इसमें लिख के सेव कर लेना। अब चलो चलते हैं चौथे साउंड इफ़ेक्ट की तरफ। आप इसको भी सुन ही लो। इसे डाउनलोड करने के लिए आपको YouTube में जाके इमेजिन ड्रैगन्स सर्च कर लेना है। एंड जो हमारा पांचवा साउंड इफ़ेक्ट है इसे आप पहले सुन ही लो। इसे डाउनलोड करने के लिए YouTube में सर्च करना है आदत भानवरे हर जगह है जाल। तो दोस्तों, ये सब साउंड इफ़ेक्ट यूज़ करके आप अपना वीडियो बना सकते हो। आप सोच रहे हो कि AR के जैसे वीडियो कैसे बनाएं, तो दोस्तों अगर मैं अभी ये सब बताना शुरू कर दूं वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, जिससे आप बोर हो जाओगे। अगर आप चाहते हो कि AR के जैसा वीडियो कैसे बनाना है तो आप कमेंट में जाकर ज़रूर लिखना। तो दोस्तों अब चलते हैं, मिलते हैं किसी ऐसे ही अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।